कभी ना कभी तो रेलवे से ट्रैवल किया ही होगा। आखिर लोकल से किया है तो अच्छी बात है, और आखिर एक्सप्रेस से किया है तो आप रिलेट कर सकते हो कि ज़्यादा डिफरेंट नहीं होता है। पर आखिर आपने लोकल से ट्रैवल नहीं किया है तो प्लीज़ आप करिए, क्योंकि आप कुछ मिस कर रहे हैं, कुछ मिस कर रहे हैं। अच्छा, कुछ तो अंकल लोग ना खिड़की की सीट के लिए इतना तड़पते हैं ना, कसम से। मतलब होता है इंडियन मेंटालिटी कि आपको खिड़की की सीट चाहिए, चाहे आप बस में चल रहे हो, चाहे आप ट्रेन में हो, चाहे आप एरोप्लेन में हो। खिड़की की सीट के लिए मर जाएंगे, कट जाएंगे, मार डालेंगे कसम से, ऐसे वाला रिएक्शन होता है। पर तब भी यार, मतलब आप खिड़की की सीट छोड़ दोगे तो कोई मौत नहीं आ जाएगी, नहीं आ जाएगी। पर अंकल लोग नहीं छोड़ते, कभी नहीं छोड़ते। मतलब एक लाइफ टाइम अचीवमेंट होता है कि आपने खिड़की की सीट ले ली, लड़के होके। मैं साइड में ऐड करना चाहूँगा, लड़के होके, क्योंकि मतलब आखिर आप बैठ भी जाओ ना तो कोई ना कोई दीदी आ जाती है, भैया वो खिड़की वाली साइड प्लीज़ दे दीजिए ना, मुझको ना उल्टी लगती है। और फिर आपका अंदर का भाई जाग जाता है और आप वो सीट दे देते हो। नहीं तो कोई अम्मा आ जाएगी, वो आपसे सीट मांग लेगी, बेटा सीट दे देना बेटा, और आपका बेटा जाग जाएगा और आप सीट दे दोगे। एक बार पर ना मैंने सीट ले ली, एक बार मैंने सीट ले ली। मतलब 2 दिन ही नींद आया था, पंगता नहीं अंकल क्यों उठ के चले गए। मतलब इतनी बदबू भी नहीं आ रही थी यार, डीओ लगाया था मैंने, फिर भी अंकल उठ के चले गए। अपनी अपनी रही, कुछ नहीं कहूँगा। तो मैं बैठ गया सीट पे, मेरा लाइफ टाइम अचीवमेंट। मतलब डीयू में सीट मिल सकती है आपको, ठीक है, आपको मोहल्ले की सबसे खूबसूरत लड़की का नंबर मिल सकता है, लेकिन आपको सीट नहीं मिल सकता। चाहे आप रेलवेज में जा रहे हो, चाहे आप डीटीसी बस में जा रहे हो। डीटीसी में तो बस सीट ही नहीं मिलती है, तो खिड़की वाली सीट तो छोड़ ही दो। आप आगे सीट पे बैठ गए ना तो आपको 3 चीज़ें तो दिखनी दिखनी, विंडो सीट पे बैठ गए 3 चीज़ें तो दिखनी दिखनी है आपको। एक होता है वीवो, एक होता है ओप्पो, और तीसरा जो होता है हमारा बाबा हकीम पीपल के पेड़ वाले करे गुप्त रोगों का इलाज। मिलने के लिए संपर्क करें बाबा हकीम से। मार्केटिंग स्किल्स ना बाबा हकीम की ना गजब की, गजब की, कसम से गजब की। मुझे तो कभी कभार लगता है ना कि वीवो और ये ओप्पो वाले ना इन्हीं से इंस्पायर्ड होके हर जगह पे, हर जगह हर जगह जहाँ देखो वहाँ वीवो, ओप्पो, वीवो, ओप्पो। उसके बाद हमारा शुरू हो जाता है कार्यक्रम, जब ट्रेन चलने लगती है तो। दिल्ली के लौंडे, दिल्ली के लौंडे साले ऐसी नस्ल के लौंडे होते हैं ना जो आपको दुनिया भर में कहीं नहीं दिखने वाले, कहीं नहीं दिखेंगे कसम से। दिल्ली के लौंडे आपको कहीं नहीं दिख सकते। आप सोच सकते हो, जब पूरी लोकल खाली होगी ना तब सालों को गेट से लटकना होता है, और जब पूरी लोकल भरी होगी ना तब सालों को सीट चाहिए होती है। मतलब तड़प होती है। मतलब अजीब सा कॉन्सेप्ट है भाई इन लोगों का, अजीब कॉन्सेप्ट है कसम से, बहुत अजीब कॉन्सेप्ट है। मतलब लोग ऐसे झाँक झाँक के देखते हैं ना, जैसे मोदी ने ये देखने का टेका इन्हीं को दे रखा है कि रेलवे वाला सही लेके जा रहा है कि गलत, ट्रेन कहीं गलत ना मोड़ दे। ए भाई ए लेफ्ट ले, ए भाई राइट ले, ए भाई राइट ले, ए भाई लेफ्ट ले। मतलब समझ नहीं आता यार क्या है। बैठो यार, कुर्सी रखी हुई इतने मस्त मस्त सीटें लगा रखी, नहीं भी है तो अंदर आके बैठो ना यार। लटक लटक के एकदम स्पाइडरमैन की ट्रेनिंग चलती है तुम लोग की।